दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार के बुलडोजर एक्शन पर रोक लगा दी है। जी हां, सुप्रीम कोर्ट ने साफ और कड़े शब्दों में मोदी सरकार को फटकार लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार को फटकार लगाते हुए कहा है कि अब हमारे इजाजत के बिना किसी के घर पर बुलडोजर नहीं चलने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बुलडोजर को लेकर हम एक गाइडलाइन बनाएंगे। हालांकि पिछले 10 सालों में मोदी सरकार ने ऐसे घिनौने काम किए हैं कि पूरी दुनिया को शर्मसार करके रख दिया है। लेकिन हमको सुप्रीम कोर्ट पर पूरा उम्मीद है कि सरकार के हर गलत कदम पर अब जरूर रोक लगाएगी।